बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट एपटे ताना बांधुची घूर्णिबलय नहीं पारे लघुचापर रूप राज्य में होइपारे प्रबल वर्षा एने आकलन करिछि पानीपाग विभाग सेपटे आगु आउरी बढ़िबो 3 रु 4 डिग्री तापमात्रा आ एपटे ग्रीष्म पई आगुआ पदक्षेप एप्रिल रु जून 15 पर्यंत खरे काम करिबेनी श्रमिक केंद्र स्वास्थ्य विभाग और राज्य श्रम विभाग कड़ा निर्देश सकाळ 11 रु अपराह्न 3टा बंद रहिबो काम। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आपण देखुचंती नरसिम्हा क्रिएशंस पेज एहाकु नै संपूर्ण डिटेल्स इन्फॉर्मेशन जानिबा ता पूर्वरु वीडियो को लाइक करंतु जदि पाउचंती आपनकर संग साथी मानको वीडियो को शेयर करनतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुवा ही वीडियो देखुचंती पूर्वरु केबे भी हमर ए चैनल को सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु तेबे गुरुचाप बळय पई राज्य रे सामुद्रिक वायु प्रभाव जारी पानीपाग नियामक को नहीं 5 दिन भितर दिन बेला 3 रु 4 डिग्री तापमात्रा वृद्धि होवार संभावना आंचलिक पानीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर सूचना तेबे बंगोपसागर गुरुचाप बलय पई राज्य में सामुद्रिक वायु प्रभाव जारी रही एही वायु प्रभाव को नहीं तापमात्रा रे वृद्धि जदियो भी उपकूल कमिछि हेले अभ्यंतरण और दक्षिण ओडिशा रे शुष्क वायु प्रभाव जोगो बढ़ुचे ताती याकु नहीं अभ्यंतरण और दक्षिण ओडिशा रे तापमात्रा वृद्धि पाउछे सेहीपरि उपकूल ओडिशार विभिन्न जिले में कुहुड़ी अनुभूत होउथबा बेले एभली पाग मार्च 4 तारिख पर्यंत रहिबो बोली आकलन करिछि पानीपाग विभाग हेले बर्तमान पानीपाग नियम को नहीं 5 दिन भितर दिन बेला 3 रु 4 डिग्री तापमात्रा वृद्धि होवार संभावना थिबा आंचलिक पानीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु सूचना दिया जाइछे तेबे रात्रि तापमात्रा रे विशेष परिवर्तन हेबो नाही बोली कहिसंती पानीपाग विभाग गतकाली बौद्ध जिले में सर्वाधिक तापमात्रा 38 डिग्री सेल्सियस रेकर्ड कर जाइछे फुलबाणी रे सर्वनिम्न 19.9 डिग्री रेकर्ड कर जाइछे सेपटे प्रबल खरा पई सतर्क सूचना जारी कर जाइछे आगामी 5 दिन जाए राज्य में पाग मुख्यतः सुखला रहिबो दिनर तापमात्रा क्रमागत भावे वृद्धि पाइबो सेहीपरि गत 24 घंटा भितर भुवनेश्वर तापमात्रा 35 रु 38 डिग्री रहिथिला आउ आज 37 डिग्री तापमात्रा छुईथिबार संभावना रहिछि बोली कहिछि पानीपाग विभाग तबे चलित तापमात्रा क्रमागत भावे वृद्धि हेउनथिले भी फेब्रुआरी ही जेभली स्वाभाविक ठारू 2 रु 3 डिग्री तापमात्रा विभिन्न जिले में वृद्धि हेउछे आगको असह्य गरम सह झांझी पवनर अनुभूति हेबार संभावना थिबा आकलन करिछि पानीपाग विभाग कारण एथर वर्षा विशेष होई नथिबा बेले माटी शुष्क रहिबा सह शुष्क वायु प्रभाव मध्य रहिछे यह तापमात्रा वृद्धि कराइबारे सहायक हेउछे सेहीपरि मेघमुक्त आकाश और टाण खरा जोगो मध्य तापमात्रा वृद्धि पाउछे या सहित कालबैशाखी संभावना मध्य बर्तमान नथिबा बेले दिनर तापमात्रा जेतिक रहुछे ताहाकु नै दिन बेला गरम अनुभूत हेउछे किछि स्थान रे अपराह्न रे झांझी पवनर अनुभूत भी हेउछे अन्यपटे सकाळे कुहुड़ी और खरा बेले तातीकु नै सतर्क रहिबाकु कहिछि पानीपाग विभाग तबे विशेष करी उपकूल ओडिशा रे सतर्क जारी करिछि पानीपाग विभाग।